0.4 का लगा सकता, मतलब 0.4 ऊपर कट करेगा, 0.4 नीचे, एक बार से 0.8। 0.4 से नीचे ले सकते हैं, ऊपर नहीं ले सकते। नहीं भाई 0.4 तक ले सकते हो मैक्सिमम, कम भी ले सकते हो लेकिन मैक्सिमम 0.4 तक आप दे सकते हो एक कट उसका। 0.4 से तो ऊपर नहीं ले सकते। जिਵੇਂ ਆਪਾਂ भाई U1 R1 लिख दे फिर ਉਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਿੱਦਾਂ ਲਿਖਾਂਗੇ ਜੀ ਆਪਾਂ देखो 0.4 U की वैल्यू 0.4 लिख लेना आप, ठीक है। R की वैल्यू तो 1 दे दो, 2 दे दो, 3 दे दो, वो कोई दिक्कत नहीं है, वो तो हवा में जाएगा ना आपका टूल। सिर्फ U की वैल्यू देखनी है, जितना कॉर्नर रेडियस है वो तो जहाँ पे टूल पीछे हटेगा उससे जितनी जगह मिलेगी उतना, हाँ उतना ही करना है, नहीं करना। हाँ उतना ही कटेगा। पीछे अगर टकरा जाए 0.4 0.4 ठीक है। 08 का क्या होता है 08 का 0.8 कॉर्नर रेडियस 0.8 800 माइक्रोन इंसर्ट का कॉर्नर रेडियस है वो। अभी आगे आपने साइज नहीं लिखना है, आगे सिर्फ ग्रेड लिखिए आप, ठीक है। दूसरे नंबर पे लिखो CNMG, दूसरे नंबर पे लिखो CNMG, मतलब पहला जो इंसर्ट था उसका ग्रेड था CCMT 120408, उसका साइज था। अभी अपने साइज तो आपको लग गया पता, हाँ जी। CNMG पीछे CCMT लिखा ना, हूँ CNMG, C फॉर कैट, N फॉर नेस्ट, MG CNMG। अब इसके साथ हम साइज क्यों नहीं लिख रहे, पीछे आपको साइज लिखा चुके हैं। अगर 10 आ गया तो 10 का मतलब पता लग गया ना आपको, एज टू एज लेंथ कितनी होगी 10 mm। अगर 04 की जगह 06 आ गया तो मतलब उसका जो कॉर्नर रेडियस है, सॉरी उसका जो थिकनेस है, मोटाई है, वो कितनी होगी 6 mm। 08 की जगह अगर 0.4 आ गया इसका मतलब उसका कॉर्नर रेडियस है 0.4, ठीक है। लिखो आगे इसका C का लिखो सेम, C का इंसर्ट की शेप कितनी 80 डिग्री, C का लिखो इंसर्ट की शेप 80 डिग्री। N का लिखो न्यूट्रल, N का न्यूट्रल मतलब 0, इसका जो क्लियरेंस एंगल है वो 0 होगा, ठीक है। मोटरसाइकिल में न्यूट्रल हो जाता है, हाँ सेम वही चीज है, न्यूट्रल 0, ठीक है। उस तो बाद आगे M का सेम लिख दो, यहाँ पर सेम लिख दो बस, उसका 0.05 to 0.25 आपको पता ही है ना, टॉलरेंस जो है एज एग्जांपल हमने दे रखी है, तो यहाँ पर सेम लिख दो, हाँ टॉलरेंस सेम, ठीक है। लास्ट में लिखना आपने G, पहले क्या लिखा था, पिछले में क्या लिखा था, पिछले में देखिए क्या लिखा था ग्रेड जी भाई पिछले में जो पिछला आपको करवाया T T लिखा था ना लास्ट में, साइडेड ज्योमेट्री T लिखा था ना। अभी आ गया G, अब G का क्या मतलब है, डबल साइडेड चिप्स ब्रेकर ज्योमेट्री, डबल साइडेड, वो सिंगल साइडेड था, ये है डबल साइडेड, मतलब ये दोनों तरफ से यूज होगा, वो एक तरफ से हो रहा था, ये दोनों तरफ से। क्यों, ये देखिए इधर देखिए, इसमें फ्लैट नहीं है, इधर भी डिजाइन बना है, इधर भी डिजाइन, ये थोड़ी सी बड़ी है, दोनों तरफ से कटिंग कर सकता है। अब आप खुद देखिए, अगर ये दोनों तरफ से कटिंग कर रहा है तो कितने एजेस में यूज होंगे, 4 होंगे ना, उसमें 2 थे तो 2 एक तरफ, 2 दूसरी तरफ, 4 एज हो गए। इसका लिखो डबल साइडेड, और सिंपली लिखो, अब ज्यादा मतलब लेंथी लिखने की जरूरत नहीं है। इसका लिखो G का लिखो डबल साइडेड, कॉमा देके 4 एज, डबल साइडेड कॉमा फिर 4 एज, मतलब 4 एज इसके होंगे, 2 एक तरफ 2 दूसरी तरफ। उसके बाद तीसरी इंसर्ट लिखो, तीसरी इंसर्ट का नाम लिखो DCMT, DCMT DCMT दिखा रहे हैं आपको इंसर्ट इसमें, ये देखिए ये वाली जो इंसर्ट है ये है DCMT। अब देखो इसका शेप कितना जा रहा है, इधर को उसका 80 था 10 डिग्री, इसका देखो काफी ज्यादा जा रहा है ना। अब D का क्या मतलब है, शेप ही होगी, लेकिन कितनी शेप होगी, इसका लिखो D का लिखो इंसर्ट शेप 55 डिग्री। अगर D आ गया किसी इंसर्ट के ग्रेड में पहले नंबर पे, तो D का मतलब इंसर्ट की शेप 55 डिग्री, ठीक है, 55 डिग्री, ठीक है जी। दूसरे नंबर पे C, क्लियरेंस एंगल, हाँ C क्लियरेंस एंगल, कितना होगा, क्लियरेंस एंगल का लिखो 7 डिग्री, C का मतलब ही 7 डिग्री होगा। अगर दूसरे नंबर पर आपका ग्रेड C आ रहा है तो इसका मतलब क्लियरेंस एंगल 7 डिग्री। उसके बाद आगे M का सेम लिख दो, टॉलरेंस, M का मतलब M का मतलब टॉलरेंस सेम,
वो ज़्यादा उसको लेंथी लिखने की जरूरत नहीं है, उसके बराबर ही होगा। ठीक है, उसके बाद आगे लिखो टी, लास्ट में लिखो टी। टी का मतलब सिंगल साइड, टू एज। सिंगल साइड लिखो, कॉमा देके टू एज, कॉमा टू एज। मतलब दो एज क्यों होंगे? क्योंकि एक ही तरफ से है, ये एक ही तरफ से काम कर रही है। उसके बाद आगे लिखो चौथे नंबर पे डी एन एम जी, डी एन एम जी, डी एन एम जी। डी का मतलब शेम है, डी का मतलब इंसर्ट की शेप कितनी है? 55 डिग्री। इंसर्ट की शेप 55 डिग्री। और दूसरे नंबर पे क्या आ गया? एन। पहले क्या था? सी। सी का मतलब क्लियरेंस एंगल कितना? 7 डिग्री। अब दूसरे नंबर पे एन आ गया, एन का मतलब न्यूट्रल। नहीं भाई, डी दी इंसर्ट शेप कितनी सी? वही 55 डिग्री। डी का तो सेम ही है ना। एन का लिखो न्यूट्रल, क्लियरेंस एंगल न्यूट्रल, क्लियरेंस एंगल न्यूट्रल। हाँ, एम दा टॉलरेंस सेम। ते जी दा लिखो डबल साइडेड, क्लियरेंस एंगल 7 डिग्री। उसमें था पीछे वाले में डीसीएमटी में, ये डीएनएमजी है, इसमें एन का मतलब न्यूट्रल, क्लियरेंस एंगल न्यूट्रल। भाई मैंने ना एक चीज भूल गई भाई, U1 ਜਿਹੜਾ R1 ਸੀਗਾ, R1 मतलब ਉਹਦਾ ਲੈਂਥ ਦਾ ਸੀਗਾ। U1 ਦਾ मतलब एक कट लाया, एक एम ऊपर एक एम नीचे, ते R1 ਦਾ एक एम ऊपर। मतलब एक कट ला के हवा च जाऊगा, टूल रिट्रैक्ट होगा, फिर पीछे जाके फिर अगला कट हवा च, मतलब टूल ऑटोमेटिक हवा च जाऊगा। R1 रिट्रैक्ट लिख लिया। किसका? टी का सेम लिख देना। टी का सिंगल साइडेड था, अभी जी है, जी का डबल साइडेड, कॉमा डाल के 4 एज, दो एक तरफ दो दूसरी तरफ। उसके बाद अगली इंसर्ट दिखाते हैं आपको। ये देखिए, ये वाली इंसर्ट, इसका नाम है TCMT। है तो वैसे TNMG, लेकिन TCMT का लिखा रहे हैं, वो एक तरफ से प्लेन होगी। TCMT, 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 TCMT। टी का लिखो ट्रायंगुलर शेप, टी का लिखो ट्रायंगुलर शेप। ये साथ ही साथ ना आप उसका शेप भी बना लेना कि किस तरह की शेप होती है इंसर्ट की, पता लग जाए ये कौन सा इंसर्ट है। अब इसका देखिए आप आप देखो, इधर देखो, ट्रायंगुलर है ना, तो इसका डिग्री कितना होगा, इसका शेप कितना होगा, ये देखो इस तरह से है ना, ये है ना, ये टोटल कितना होता है 180। ठीक है, इसमें कितने 1 2 3 180 तकसीम 60 डिग्री। ठीक है, इसका लिखो इंसर्ट की शेप 60 डिग्री, मतलब 60 डिग्री इसकी इंसर्ट की शेप होगी। TCMT, टी का मतलब ट्रायंगुलर शेप, ट्रायंगुलर का मतलब त्रिकोण शेप है इसकी। ठीक है, ट्रायंगुलर, ट्रायंगल देखा है ना आपने, वही ट्रायंगल है। हाँ, उसके बाद इसकी शेप लिख लो 60 डिग्री। सी का लिखो क्लियरेंस एंगल 7 डिग्री। सी आ गया ना दूसरे नंबर पे, दूसरे नंबर पे सी आ गया। टी का मतलब इंसर्ट की शेप ट्रायंगुलर भी लिख सकते हो, साथ में आपने इसकी शेप लिखनी है कितनी 60 डिग्री। क्लियरेंस एंगल सीधा, क्लियरेंस एंगल 7 डिग्री, 7 लिख दो ना उठे, सिंपल 7 डिग्री। क्लियरेंस का तो पता ही है था, मतलब 7 डिग्री। और बाद एम का लिखो टॉलरेंस सेम, लिख लिया। एम का मतलब टॉलरेंस, टॉलरेंस सेम आएगी इसकी। उसके बाद आगे टी आ गया, टी का मतलब सिंगल साइड, टी दा सिंगल साइड, जी दा डबल साइड। किसी भी इंसर्ट दे एंड ग्रेड ते जे टी हैगा, ਇਹਦਾ मतलब वो सिंगल साइड है, जे जी है ਇਹਦਾ मतलब वो डबल साइड है। ठीक है, टी का सिंगल साइड। अब सिंगल साइड है, एज कितने हो गए इसमें 1 2 3, 3 एज। इसका लिखो सिंगल साइड, कॉमा डाल के 3 एज, 3 एज, 3 एज लिखो। ਇਹਦਾ ਜੀ ਦਾ ਵੀ ਥੋੜਾ 3 एज लिखना है क्या TNMG ਦਾ। जी का मतलब डबल साइडेड, बट ओदा 4 एज, दो एक साइड दो दूसरी साइड। जी का 4 होगा, जी का डबल साइडेड हो गया, टी का सिंगल साइडेड, बट एज भी अलग अलग हो सकते हैं ना। अब इसकी शेप ही उस तरह से है, 3 एज, एक तरफ से इसके 3 एज है। ठीक है, लिख लिया। टी का सिंगल साइड 3 जैसे ये है, सेट है, अगर ये डबल होती मतलब
तो अभी डबल का लिखा रहे हैं आपको, अभी तो TCMT का लिखा है, अभी TNMG का लिखा रहे हैं, आगे लिखो T